गुड मॉर्निंग गाइस। तो आपका स्वागत है मेरी वीडियोस में। तो इस बार मैंने मीशो से मंगवाया था कुछ ख़ास, कुछ बहुत ज़्यादा इजी गोइंग, क्योंकि बार बार मैं जब बर्तन साफ़ करती हूँ तो मुझे लिक्विड पोर करना पड़ता है एक बॉक्स के अंदर। तो जैसे हैंड वॉश के लिए हमारे पास वो बॉटल होती है, उसी तरीके से मैंने ये डिश वॉशर के लिए मंगवाया था, लिक्विड के लिए। तो ये जो बॉक्स था इसमें ये स्पंज आया था साथ में, और ये साथ में ये लिक्विड पॉर करने के लिए आया था। इसमें आप लिक्विड डाल सकते हैं और फिर जैसे हम हैंड वॉश के लिए निकालते हैं वैसे ही निकाल सकते हैं स्पंज के ऊपर। तो मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको प्रोडक्ट का लिंक चाहिए तो कमेंट करें। थैंक यू।